ओवन लेके आया कि ये चीजें गर्म नहीं कर रहा और ये बिल्कुल डेड है, इसका कुछ भी नहीं चाह रहा जी। तो दोस्तों जब मैंने इसको चेक किया तो इसकी गन तो काम कर रही थी, अलबत्ता ना इसकी मूविंग मोटर काम कर रही थी और ना इसकी बाकी चीजें जो है कुछ काम कर रही थी। और जब मैंने इसको खोल के देखा तो इसके अंदर हालात चेक कर सकते हैं किस तरह इसके हालात हो चुके हैं जी। तो दोस्तों आज इसका इंटीरियर बिल्कुल साफ करेंगे। इसको जो है साफ करने का तरीका मैं आपको बताऊंगा। इसको आप बिल्कुल 0 मीटर कैसे कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले इसके कवर के पेज उतार के इसका जो ऊपर से कवर उतार लेंगे। इसका इंटीरियर इंशाल्लाह बिल्कुल जो है नया बना देंगे। उसके लिए जो है आपने वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको पूरी समझ आए जी। तो दोस्तों सबसे पहले दरवाजे के यहाँ पे 2 पेज लगे हुए हैं, दरवाजा खोल लेंगे और यहाँ पे जो है इसको एक साइड पे करके पहले तो मेरी कोशिश थी कि इसको यहाँ पे खुरदे और खुरद के यहाँ पे जो है रंग मार दें। ऐसा भी हो सकता था कि हम यहाँ पे स्प्रे पेंट कर दें। बाद में मुझे ख्याल आया कि इसको 0 मीटर करनी है, इसीलिए मैंने इसको जो है अभी सारा खोलूंगा। इसके लिए सारी जो फिटिंग इसकी खोल लेंगे। और सबसे पहले जो भी इसकी यहाँ पे चीजें लगी हुई हैं, जितनी भी यहाँ पे असेंबली लगी हुई है सारी आजाद कराएंगे। 2 पीछे पेज लगे हुए हैं, इसका पंखा आजाद हो जाएगा और यहाँ पे जो है बाकी जो है ग्रिपें वगैरह लगी हुई है इसके जो तारें हैं वो आजाद करा देंगे जी। तो दोस्तों 2 तारें लगी होती है, एक हीट सेंसर पे लगी होती है और एक पीछे लगी होती है। इससे हमारी तार बिल्कुल आजाद हो जाती है। इस तरह उसको बाहर निकाल लेंगे। यहाँ से एक गन का पेज खोलेंगे तो इसकी गन भी आजाद हो जाएगी। इसी तरीके से 2 पेज यहाँ पे ये स्विचेस के लगे होते हैं तो ये 2 पेज भी हम खोल लेंगे और